ਅੱਜ ਦੀ ਟਾਈਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਫ੍ਰੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀ। ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਆਹ ਚੀਜ਼ ਜੇ ਮੈਂ ਫ੍ਰੀ 'ਚ ਦਊਂਗਾ ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਫਾਇਦਾ ਕੀ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜਾ ਇਲਾਜ ਕਰਦੇ ਹੋ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਫੀਸ ਨਹੀਂ ਰੱਖੀ, ਜਮੀ ਫ੍ਰੀ ਕਰਤਾ, ਉਹ ਕਿਉਂ? ਉਹ ਮੈਂ ਖੁਦ ਹੀ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਸੀਗਾ, ਮੈਨੂੰ ਅੱਜ ਤੋਂ ਮਤਲਬ 25 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਖੁਦ ਮੇਰੀ ਲੱਤਾਂ ਡੈਡ ਹੋ ਗਈ ਸੀ ਬਿਲਕੁਲ ਹੀ। ਅਤੇ ਇਹ ਠੱਕਰਵਾਲ ਪਿੰਡ ਆਪਣੇ ਹੁਸ਼ਿਆਰਪੁਰ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਇਹ ਸਾਹਮਣੇ ਫੋਟੋ ਲੱਗੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਠੀਕ ਕੀਤਾ, ਠੀਕ ਕਰਕੇ ਖੁਦ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਅਸ਼ੀਰਵਾਦ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਤੂੰ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਭਲਾ ਕਰ ਸਕਦਾ ਵੀ ਤੂੰ ਕਰ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਕੌਣ, ਸਰਾਬੀ ਬੰਦਾ, ਫੌਜੀ ਬੰਦਾ? ਉਹ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦਾ ਸਭ ਠੀਕ ਹੋ ਜੂਗਾ। ਚਲੋ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਗੁਰੂ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਹੋ ਗਈ ਆ, ਅੱਜ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਆ। ਮੈਂ ਡਿੱਗ ਗਿਆ ਸੀਗਾ ਪੈਰ ਸਲਿਪ ਕਰਕੇ, ਤੇ ਹੱਥ ਪੂਰਾ ਨੀਲਾ ਪੈ ਗਿਆ ਸੀ, ਅੰਗੂਠਾ ਵੀ ਹੱਡੀ ਟੁੱਟ ਗਈ ਸੀ, ਨਹੀਂ ਹੱਡੀ ਟੁੱਟ, ਨੀਲਾ ਪੈ ਗਿਆ। ਅੱਛਾ, ਹੁਣ ਆਰਾਮ ਹੈ? ਹੁਣ ਆਰਾਮ ਹੈ। ਕੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਸੀ ਆਪਾਂ? ਸਰਵਾਈਕਲ ਦੀ ਹੈ। ਸਰਵਾਈਕਲ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ? ਹਾਂਜੀ। ਕਿੰਨੇ ਟਾਈਮ ਤੋਂ? ਮੈਨੂੰ ਹੋ ਗਈ ਸਾਲ, ਡੇਢ ਸਾਲ ਤੋਂ ਹੈ। ਸਾਲ ਡੇਢ ਸਾਲ ਹੋ ਗਿਆ? ਹਾਂਜੀ। ਅੱਛਾ, ਤੇ ਫਿਰ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿਤੇ ਹੋਰ ਡਾਕਟਰ ਕੋਲ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਕਰਾਇਆ? ਮੈਂ 5-6 ਜਗ੍ਹਾ ਮੈਂ ਕਰਾ ਚੁੱਕਾ ਹਾਂ, ਮੈਨੂੰ ਉੱਥੇ ਕੋਈ ਆਰਾਮ ਨਹੀਂ ਆਇਆ। ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਜਬ ਸੇ ਆਉਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਤਬ ਸੇ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫਰਕ ਹੈ। ਕੁਲਦੀਪ ਮਾਣਕ ਮੇਰੇ 2 ਮਹੀਨੇ ਦੱਸ ਰਿਹਾ, ਕੁਲਦੀਪ ਮਾਣਕ 2 ਮਹੀਨੇ ਦਿਆਨਾ ਨੇ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ ਸੀਗਾ ਅਤੇ ਰੋੜਾ ਨੀਰੂ ਸੈਂਟਰ ਦਾਖਲ ਸੀਗਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ, ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਆਇਆ। 2 ਮਹੀਨੇ ਮੈਂ ਦੱਸ ਰਿਹਾ, ਦਾਖਲ ਕਰਕੇ ਉਹਦੀ ਮਿਸ ਵੀ ਪੁੱਛ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਇਸ ਟਾਈਮ ਉਹ BSNL ਰਹਿੰਦੀ ਆ। 2 ਮਹੀਨੇ ਦਾਖਲ ਕਰਕੇ ਉਹਨੂੰ ਮੈਂ ਬਿਲਕੁਲ 5 ਸਾਲ ਜਿਉਂਦਾ ਰਿਹਾ, ਹੱਡੀ ਜੋੜ ਕੇ ਦਿੱਤੀ ਉਹਦੀ ਮੈਂ। ਇਸਕਾ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈ, ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਹੀ ਇਸਕਾ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਔਰ ਕੋਈ ਇਸਕਾ ਇਲਾਜ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਕਿੰਨੇ ਪੈਸੇ ਗਏ ਸੀ ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ? ਪੈਸੇ ਤਾਂ ਹਮਨੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀਆ, ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬੋਲਾ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਹੀ ਇਸਕਾ ਉਪਾਅ ਔਰ ਕੁਛ ਨਹੀਂ, ਐਸੇ ਆਪਕੀ ਉਮਰ ਕੇ ਇਲਾਵਾ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਨਹੀਂ, ਆਪਕੀ ਉਮਰ ਅਭੀ ਹੈ ਨਹੀਂ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਕਰਾਨੇ ਕਾ, ਤੋ ਆਪ ਐਸੇ ਦਵਾਈ ਮੈਡੀਸਨ, ਅਗਰ ਦਰਦ ਹੋਤੀ ਹੈ ਮੈਡੀਸਨ ਖਾਓ, ਨਹੀਂ ਤੋ ਠੀਕ ਰਹੋ ਐਸੇ। ਨਹੀਂ, ਹਮੇ 50% ਆਰਾਮ ਹੈ ਅਭੀ। ਸਾਡੇ ਖੰਨੇ ਤੋਂ ਬੰਦਾ 2 ਸਾਲ ਦਾ ਮੰਜੇ 'ਤੇ ਪਿਆ ਸੀ, ਵੀਚਰ 'ਤੇ ਆਇਆ ਸੀ, ਅਸੀਂ ਖੁਦ ਹੈਰਾਨ ਹੋ ਗਏ। ਉਹ 3 ਵਾਰ ਉਹ ਤੁਰ ਕੇ ਆਇਆ, 4 ਵਾਰ ਗੱਡੀ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ। ਹੁਣ ਇਸ ਟਾਈਮ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਆਹ 1.5 ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ 20-25 ਮਰੀਜ਼ ਖੰਨਾ, ਫਤਿਹਗੜ੍ਹ ਸਾਹਿਬ, ਖੰਨੇ ਆਪਣੇ ਪਟਿਆਲੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ। ਉਹਦਾ ਸਾਰੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਮੈਂਬਰ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਸਾਰੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਆ, ਉਹ ਮੁੰਡਾ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ। ਉਹ ਕਨੇਡਾ, ਅਮਰੀਕਾ, ਇੰਗਲੈਂਡ ਦਾ ਸਾਡੇ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਆਉਂਦੇ, ਪੂਰੇ ਇੰਡੀਆ 'ਚ ਆ ਰਹੇ ਆ, ਪੂਰਾ ਪੰਜਾਬ, ਹਰਿਆਣਾ, ਰਾਜਸਥਾਨ, ਹਰ ਇਲਾਕੇ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਆ ਰਿਹਾ। ਹਰਿਆਣਾ, ਰਾਜਸਥਾਨ, ਹਾਂ ਉੱਧਰ ਵੀ ਆ ਰਿਹਾ। ਹਾਂਜੀ, ਬੰਦੇ ਦੀ ਰੀੜ ਦੀ ਹੱਡੀ ਟੁੱਟ ਗਈ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਆ ਜਾਵੇ, ਤੁਸੀਂ ਗਰੰਟੀ ਲੈ ਲੈਂਦੇ ਹੋ? ਬੰਦਾ ਅੰਦਰ ਜੇ ਕਦਮ ਰੱਖ ਲਿਆ, ਤੁਸੀਂ ਗਰੰਟੀ ਲੈ ਲੈਂਦੇ ਹੋ ਮਰੀਜ਼ ਤੋਰ, ਮਤਲਬ ਕਿ ਖੜਾ ਕਰਕੇ ਤੋਰੋ? ਗੱਲ ਇਹ ਆ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਰੀੜ ਟੁੱਟ ਗਈ ਆ ਵਿਚਾਲਿਓ, ਮੰਜਾ ਮੰਜੇ 'ਤੇ ਬੰਦਾ ਆ ਗਿਆ, ਬਿਲਕੁਲ ਇੰਨਾ ਧਿਆਨ ਰੱਖੋ। ਉਹ ਬੰਦੇ ਦੀਆਂ ਲੱਤਾਂ ਚੱਲਦੀਆਂ, ਬਾਥਰੂਮ ਕਟਰੋਲ ਦਾ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ, ਉਹ ਬੰਦੇ ਮੈਂ ਗਰੰਟੀ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਲੈਣਾ ਵੀ ਉਹ ਬੰਦਾ ਹੈ 1 ਹਫ਼ਤੇ ਖੜਾ ਕਰੂੰਗਾ ਟੁੱਟੀ ਰੀੜ ਹੱਡੀ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ, ਮੈਂ ਗੁਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਬੱਲ, ਪੰਜਾਬ ਨਿਊਜ਼ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਤੁਹਾਡਾ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦਾ ਅਤੇ ਉਮੀਦ ਕਰਦਾ ਦੋਸਤੋ ਤੁਸੀਂ ਠੀਕ ਠਾਕ ਹੋਵੋਗੇ। ਦੋਸਤੋ, ਅੱਜ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਰੋਜ਼ਮਰ੍ਹਾ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਕਈ ਵਾਰ ਬੰਦੇ ਦੇ ਸਰੀਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਸੇ ਨੁਕਸ ਪੈ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਹਸਪਤਾਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਡਾਕਟਰਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, BBS ਡਾਕਟਰਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਪਰ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਰਿਵਾਜ਼ ਇੱਕ ਐਸਾ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਕਿ ਹਰ ਵਾਰ ਪਰਚੀ ਕਟਾ ਕੇ ਦਵਾਈ ਫੇਰ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। 1 ਹਫ਼ਤੇ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਦੁਬਾਰਾ ਵੀ ਲੈਣ ਜਾਓਗੇ ਨਾ, ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਪੁਰਾਣੀ ਪਰਚੀ ਦਿੱਤੀ ਸੀ ਉਹ 'ਤੇ ਕਦੇ ਦਵਾਈ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂਦੀ। ਨਵੀਂ ਪਰਚੀ 500-1000 ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਡਾਕਟਰ ਦੀ ਫੀਸ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਹ 'ਤੇ ਕੱਟ ਕੇ ਦੁਬਾਰਾ ਫੇਰ ਤੋਂ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਦਵਾਈ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਪਰ ਅੱਜ ਦੀ ਚੀਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਦੱਸਣ ਲੱਗਿਆ ਨਾ, ਅੱਜ ਦੇ ਟਾਈਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਬੰਦਾ ਕਹਿੰਦੇ ਕੋਈ ਫ੍ਰੀ ਦਿੰਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਫ੍ਰੀ ਦਿੰਦਾ। ਤੁਸੀਂ ਦੁਕਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਜੇ ਬੋਰਨਵੀਟਾ ਦਾ ਡੱਬਾ ਵੀ ਲੈਂਦੇ ਹੋ ਨਾ, ਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾਲ ਵੀ ਜੇ ਜੋ ਚੀਜ਼ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫ੍ਰੀ ਮਿਲਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਬੋਰਨਵੀਟੇ ਦਾ ਪ੍ਰਾਈਸ ਦੇਖਿਓ, 10-20 ਰੁਪਏ ਵਧਿਆ ਹੋਊਗਾ, ਘੱਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਫ੍ਰੀ ਨਹੀਂ ਦਊਗਾ। ਪਰ ਅੱਜ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਵੀਡੀਓ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਵਾਸਤੇ, ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਵਾਸਤੇ, ਬੀਬੀਆਂ ਵਾਸਤੇ, ਮੇਰੀਆਂ ਮਾਤਾਵਾਂ ਭੈਣਾਂ ਵਾਸਤੇ ਹੈ ਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਦਰਦ ਹੋ ਰਿਹਾ ਆ ਗੋਡਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਰੀੜ੍ਹ ਦੀ ਹੱਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਅਤੇ ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਕਿ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਹਸਪਤਾਲ ਜਿਹੜੇ ਜਿਹੜੇ ਮਰੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਜਵਾਬ ਦੇ ਚੁੱਕੇ ਸੀਗੇ, ਉਹ ਮਰੀਜ਼ ਇੱਥੇ ਆਉਂਦੇ ਤਾਂ ਸਟਰੈਚਰ 'ਤੇ ਨੇ, ਪਰ ਜਾਂਦੇ ਕਹਿੰਦੇ ਆਪ ਆਪਣੇ ਪੈਰਾਂ 'ਤੇ ਉੱਠ ਕੇ ਨੇ। ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਫੌਜੀ ਬਲਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕਰਾਈ ਸੀ, ਪਹਿਲਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਐਸਾ ਕਰਿਸ਼ਮਾ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਹਵਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉੱਡਦਾ ਹੋਇਆ ਕਮਰਾ ਬਣਾਤਾ ਸੀ, ਕੋਠੀ ਬਣਾਤੀ ਸੀ, ਪਰ ਅੱਜ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਹੱਥ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਜਾਦੂ ਦੀ ਛੜੀ ਹੈ ਉਹ ਦਿਖਾਉਂਗਾ। ਭਾਈ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਠੀਕ ਠਾਕ ਹੋ? ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ। ਸਿਹਤ ਕਿਵੇਂ ਆ ਤੁਹਾਡੀ? ਸਿਹਤ ਐਨ ਫੱਟੋ ਫੱਟ, ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ? ਬਿਲਕੁਲ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਜੀ। ਅੱਛਾ, ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਦੱਸੋ, ਅੱਜ ਦੀ ਟਾਈਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਫ੍ਰੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀ, ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਆਹ ਚੀਜ਼ ਜੇ ਮੈਂ ਫ੍ਰੀ 'ਚ ਦਊਂਗਾ ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਫਾਇਦਾ ਕੀ ਹੈ? ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜਾ ਇਲਾਜ ਕਰਦੇ ਹੋ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਫੀਸ ਨਹੀਂ ਰੱਖੀ, ਜਮੀ ਫ੍ਰੀ ਕਰਤਾ, ਉਹ ਕਿਉਂ?
देखो आए आप कोठी गले का बनाने नहीं है खाने रोटियां दो है जे आप किसी भला कर लाँगे तो फायदा ही आज फी लैके जाना कितने पैसा ठहर गया आर्मी के बंदे पेंशन मिलती है वधिया गुजारा करी जाने तो बाकी है भी जो जो लोग भला कर लिया वधिया चीज़ है नाल दे इलाके दे विच ईशर नगर दे विच जे मैं गल करा तो हर एक नूं पता है फौजी हड्डियां वाला कौन है मतलब कि दूरों ही खड़ के किसी ने भी पुछ लिए असी जब आ रहे थे किसी ने पुछ लिया भाई फौजी हड्डियां वाले को जाना पूरी कली कली गली कले कले घर छड़ के भी दसता भी फलाने घर दे विच फौजी हड्डियां वाला रहिंदा पहली गल बिना किसी दवाई तो बिना कोई कट वड चीर वड ऑपरेशन बिना किए हुए तुसीं मरीज नूं ठीक कर दे हो किवें ये तो गुरु की कृपा कि मेरे माँ और साहब अपने टक्करवाल को मैं खुद ही पेशेंट सी मैं आज तो मतलब 25 साल पहला खुद मेरी लत्त डेड हो गई थी बिल्कुल ही तो ये टक्करवाल पिंड अपने हुशियारपुर जिले के सामने फोटो लगी उन्होंने इन्होंने मैंने ठीक किया ठीक करके खुद इन्होंने फिर मैंने आशीर्वाद दिया कि जिन्हें तू लोगों भला कर सदा भी तू कर मैं कर ला कौन शराबी बंदा फौजी बंदा वो नहीं कहता सब ठीक हो जूगा चलो शुरू किया तो गुरु की कृपा हो गई आ अज लगे हुए हैं ਕਿੰਨੇ ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਮੈਨੂੰ ਹੋ ਗਏ 25 ਸਾਲ ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਹੋ ਗਏ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਨੇ ਇਹ ਕੰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ 25 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ 25 ਸਾਲ ਹਾਂਜੀ ਤੇ ਜੇ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂ 25 ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਿਰ ਫੌਜੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਠੀਕ ਕਰਤੇ ਇਹ ਲੱਖਾਂ ਹੀ ਹੋ ਗਏ ਜੀ ਉਹ ਕੈਨੇਡਾ ਅਮਰੀਕਾ ਇੰਗਲੈਂਡ ਤੱਕ ਸਾਡੇ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਆਉਂਦੇ ਪੂਰੇ ਇੰਡੀਆ 'ਚੋਂ ਆ ਰਹੇ ਆ ਪੂਰਾ ਪੰਜਾਬ ਹਰਿਆਣਾ ਰਾਜਸਥਾਨ ਹਰ ਲੱਖ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਆ ਰਿਹਾ ਸਾਡਾ ਹਰਿਆਣਾ ਰਾਜਸਥਾਨ ਹਾਂ ਉਧਰ ਵੀ ਆ ਰਿਹਾ ਹਾਂਜੀ ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਕੈਨੇਡਾ ਅਮਰੀਕਾ ਇੰਗਲੈਂਡ ਤੋਂ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਇੱਥੇ ਆਉਂਦੇ ਵੈਸੇ ਹਾਸੋਹੀਣੀ ਜੀ ਗੱਲ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜਾ ਠੀਕ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਫਿਰ ਦੁਗਾਹਾਂ ਦੱਸੀ ਜਾਂਦੇ ਫਿਰ ਆਈ ਜਾਂਦੇ ਲੋਕ ਆਉਂਦੇ ਆ ਹਾਂ ਲਗਾਤਾਰ ਆਜ ਨਹੀਂ 25 ਸਾਲ ਦੇ ਆ ਰਹੇ ਆਪਣੇ ਕੋਲੇ 25 ਸਾਲ ਹਾਂਜੀ ਅੱਛਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲੇ ਭਾਜੀ ਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਭਾਜੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਕੀ ਨਾਮ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਕੇਸ ਰਾਜ ਕਿਹੜੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੋਂ ਤੁਸੀਂ ਪੀਪਲ ਚੌਕ ਤੋਂ ਇੱਥੇ ਲੋਕਲ ਹੀ ਹਾਂਜੀ ਲੋਕਲ ਹੀ ਅੱਛਾ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਆਏ ਹੋ ਇੱਥੇ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਮੈਂ ਕਈ ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਆ ਰਿਹਾ ਇੱਥੇ ਕਈ ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਹਾਂਜੀ ਕੀ ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਕੀ ਸੀ ਇੱਥੇ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਸੀਗੀ ਮੈਂ ਡਿੱਗ ਗਿਆ ਸੀਗਾ ਅੱਛਾ ਪੈਰ ਸਲਿਪ ਕਰ ਗਏ ਅੱਛਾ ਤੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਪੂਰਾ ਨੀਲਾ ਪੈ ਗਿਆ ਸੀ ਅੰਗੂਠਾ ਵੀ ਹੱਡੀ ਟੁੱਟ ਗਈ ਸੀ ਨਹੀਂ ਹੱਡੀ ਟੁੱਟ ਨੀਲਾ ਪੈ ਗਿਆ ਅੱਛਾ ਹਾਂ ਹੁਣ ਆਰਾਮ ਹੈ अच्छा इस तो पहला भी कितने होर दिखाया से किसी डॉक्टर डूटर ने दवाई ली उन्होंने तो मैं पहला इन्होंने कराया से भी मेरे पैर चोट लगी सी उदो अच्छा पैर ठीक है हूँ हूँ ये चोट लगी फिर मैं इतने आ गया अच्छा किन्ने क पैसे ले लेंगे फिर इन्हें वाल नहीं देखना मेरे वाल देख के गल करो किन्ने क पैसे लेंगे मैंने दस पैसे जाए जी ने दवाई भी देंगे पट्टी करते नाल मालिश भी करते हैं कोई बहुता खर्चे नहीं जो बाहर डॉक्टर डूटर लेंगे नहीं सर नहीं अच्छा मैंने एक गल दसो तुम एक चैलेंज करते थे कल आप जब ऑफ द रैकड बैठे गल करते थे भी बंदे की रीढ़ की हड्डी टुट गई मेरे को आ जाए तो गरंटी लै लें बंदा अंदर जो कदम रख लिया तो गरंटी लै लें मरीज तोर मतलब कि खड़ा करके तोरों गल है भी जी रीढ़ टुट गई है बचाले मंजा मंजे से बंदा आ गया बिल्कुल इन्ना ध्यान रखो वह बंदे दत्त चल दियाँ बाथरूम कटोल तो पता लगता वो बंदे मैं गरंटी सारी जिंदगी लैंना भी वह बंदा है एक हफ्ते खड़ा करूँगा टुटी रीढ़ हड्डी जो इन्ना ध्यान रखो भी वह बंदे दैटरन बाथरूम कंट्रोल का पता हो ते बाकी उहदी लत्तां भी हाँ मूवमेंट है ते वो बंदे दी एक हफ्ते बिना रीढ़ हड्डी हाथ लाया गरंटी लेना बहुत वड्डी गल कह रहे हो फौजी साहब कैमरे गरंटी कह रहे हैं जी गरंटी कीते आ एक करदा मैं रीढ़ हड्डी हाथ नहीं लाऊंगा उन्हूं ठीक करूंगा टुट्टी रीढ़ हड्डी नाले ऐसे ही फिर केड़ी तुहाडे कोल करिश्मा आउंदा भी तुसीं बिना हाथ लाए ठीक कर दिंदे हो नहीं नहीं करदे आ जिहड़े देखो ये नहीं है उहदी शिटिंग हुंदी आ वो बंदा जिहड़ा रीढ़ हड्डी टुट्टी आ उहनूं आपां किद्दां पाउणा उहदी शिटिंग किद्दां हैगी आ वो बंदा सैड लेके ना बाबे सीधा पाऊगा वो साढ़े को ना थोड़ी एक हीट वाली मशीन हैगी साढ़े को बाहरों आई हुई है जर्मन चो वह हीट देनी है डेली 4 हीटर लेने एक हफ्ते के अंदर अंदर वो हड्डी हड्डी जुड़ जाती है ये मैं हफ्ते अंदर हाँ जी आ हफ्ते मैं जोड़िया महीने सालों च जोड़ के एक हफ्ते बाद बंदे ही खड़ा कर दें हड्डी हड्डी अच्छा कोई फौजी साहब ऐसा पेशेंट तुहाडे कोल आया होवे जिसनूं देख के तुसीं भी हैरान हो गए हो वी यार एडी क्रिटिकल कंडीशन इस पेशेंट दी पर तुहाडे तों आके ठीक हो गया साढ़े खन्ने तो बंदा 2 साल दा मंजे ते पिया सी बीजीआर ते आया सी असीं खुद हैरान हो गए वह तीजी बार वह तुर के आया चौथी बार गड्डी लैके आया हुण इस टाइम साढ़े कोल घट्टो घट्ट आह 1.5 महीने के 20-25 मरीज खन्ना फतेहगढ़ साहब खन्ने अपने पटियाले तों लैके आया वह सारे परिवार के जिन्ने भी मैंबर रिश्तेदार सारे चल रहे आ वो मुंडा बिल्कुल ठीक हो गया हूँ वो मैं जो ट्रीटमेंट करता मुंडे का वो फ्री करता बिल्कुल वो मसाज करता पैसे नहीं लगा बिल्कुल ही वो इन्ने पेशेंट लैके हाथों पता लैके आ रहा फिर तो बाद 4-5 पेशेंट होर लिया उन्हें दाल कराए वो भी सारे ठीक है अच्छा एक तुसी बीबी की जिक्र कर रहे थे जिन्हों का गिट्टा निकल गया बिल्कुल गिट्टा निकलिया हुआ सर डॉक्टर को भी जाके थक गए हाँ जी ये फलौर तो ही लेडी से एक उन्होंने लॉकडाउन 2019 के ला लो भी अप्रैल 28 मेरे को रात को आई थी 11 बजे रीढ़ 7 पीस हो गए दयानंद गया दयानंद बच्चों करोने करके उन्हें
नहीं लिया उन्होंने, वो मेरे को आ गए रात को आए 11-12 बजे आए, मैं 2 घंटे लाए, 2 घंटे के बच्चे हौली हौली कली कली हड्डी जोड़ी मेरे को ऊटी मशीन रखी हुई है, इन्हू सीएम कहते हैं, वो कैमरे हिसाब के मैं कली कली हड्डी बराबर करके उन्होंने बनता 5 दिन प्लास्टर किया 40 दिन प्लास्टर फिर ला के 5 दिन रेस्ट करके 20 दिन फिर प्लास्टर, वो 6 महीने के अंदर अंदर वो हड्डी 100% जोड़ती है फ्लोर पेंट दी बिल्कुल 100% सही ओके है जी। लॉकडाउन के बच्चे ही मैं इन्ना तजर्बा हो गया भी आप हड्डियाँ टुटियाँ हर जोड़ सकते हैं, लेकिन आप डरते हैं पता ए ना हो जाओ, अज तो 50 साल पहला 40 साल पहला कि ऑपरेशन होंगे सके फट्टिया नाल देसी हकीम जोड़ते थे, वो तजर्बे मेरे को सके अपने गुरु को मिले हुए वो फिर एक मैं लॉकडाउन से शुरू किया वह मैंने इन्ना बेनीफिट मिले कि मैं कर सकता जरूरत नहीं प्लास्टर की करने की अपने ऑपरेशन करने की, वो प्लास्टर के नाल कि कच्चिया फट्टिया ला भी सैट कर सकते हैं आप। कभी ऐसा पेशेंट भी कोई आया जिसनों डॉक्टर ने जवाब देता कि यदा सिर्फ हल ऑपरेशन है पर तुहाडा पता लग्या होवे तुहाडे कोल आया तो बिना ऑपरेशन तो बंदा ठीक बिल्कुल पहला कुलदीप मानक सी मेरे को, कुलदीप मानक मेरे को 2 महीने दस रहा, कुलदीप मानक 2 महीने दयाना ने जवाब दिता है तो रोड़ा नीरू सेंटर दाखल सी उन्होंने उदू बाद मेरे को आया 2 महीने में दाखिल रहा, दाखिल करके वो मिस भी पुछ सकते हैं इस टाइम वह BSNL रही 2 महीने दाखिल करके उन्होंने मैं बिल्कुल 5 साल जिंदा रहा हड्डी जोड़ के दी मैं कुलदीप मानक पुछ भी सकते हैं साढ़े महल पुछ सकते हैं कलाकार है ला लो भी जजी बैन तो पुछ सकते हैं ये सारे कला पता भी मेरे को दाखिल से दाखिल है मेरे 2 महीने कुलदीप मानक इस नगर महला मेरा GNE बैसाइड से पूरे इस नगर पुछ सकते हैं दुर्दाने दाखिल मेरे को 2 महीने कभी आए हुए फौजी साहब भी कोई पेशेंट आया हो ट्रीटमेंट कराया हो उस तो बाद पर उन्होंने प्रॉब्लम आ गई जिम्मे दस रहे हो पूरा चैलेंज लेने रीढ़ की हड्डी जो टुटी पई है मेरे को आ गया जो उन्होंने सेंसेशन का पता यानी कि उन्होंने लैटर बाथरूम का पता लग रहा है तुम हड्डी जोड़ के उन्होंने भेजोगे सारी उम्र की गरंटी लेने पर कदम कोई पेशेंट ना इदा होया भी जिससे ये गरंटी फेल हो गई नहीं नहीं हुए नहीं एक बार नहीं हो तक सारे फैट आ क्या यही नहीं है भी वो इतना भी गल है भी है कुछ नहीं है रीढ़ हड्डी के बच्चे हाँ रीढ़ टुट गई है लैटरन बाथरूम कंट्रोल बंद हो गया तोड़िया लत्तां बिल्कुल डेड हो गई वो की होंगे जी अपने समय होंगे बढ़ी जाती है टुट जाती है वो दोबारा जुड़ती नहीं हैगी आप करते हैं जाने रड प्रेसिंग करा लें प्लेटा पवा लें राड़ा पवा लें वो मंजे रहने सारी जिंद घर भी बैग जाते हैं, लेकिन इन्ना ध्यान रखो भी जी रीढ़ टुटन तो बाद लैटरन बाथरूम का कंट्रोल का पता लगता प्लस वो लत्तां दी मूवमेंट हैगी उसकी अपरेट कराने की जरूरत नहीं गरंटी मैं लैंना हाँ जी मैं पूरा जी गरंटी लैंना जे जे मान लो प्रॉब्लम आ गई फिर नहीं आएगी जे आ गई आएगी नहीं गैड ही इस हिसाब कर आएगी नहीं अज तक आई नहीं है अज तक आई नहीं हैगी मेरे को हम 50 साल के 2-1.5 साल के जिन्हें गए सुनते भी होगा उन्होंने पुछ दोबारा प्रॉब्लम किसी आई है हरियाणा तो मरीज से मेरे को कुड़ी दाल चाचा सगा इधर अपने 33 फुटा रोड हैगी अपना चिनी रोड तो 33 फुटा रोड पलवी कुड़ी सी वो मेरे ठीक हुई है मतलब इतने बलारा पेंड आ मुंडा मनदीप आ रही टुट के बचाले हो जाके पुछ सकते हैं बलारे पेंड के मतलब मेरे गरंटी मैं किया ठीक है नहीं पर बिना हाथ लाए जिम्मे दस रहे हो सिर्फ कुछ बैठने की सिटिंग होंगी है उन्होंने आप कि मरीज में पाना बैड के उत्ते कि रीढ़ जुड़ूगी फिर जो मशीन हैगी हीट वाली वो जिम्मे अपने हड्डी पगलाया बिल्कुल हड्डी जोड़ देंदी है वो जिन्हें मणकियों के फ्रैक्चर आ जाते हैं मणकियों के फ्रैक्चर आ भी चीज़ ठीक हो जाती क्योंकि डॉक्टर ने जवाब देते हैं भी तुम्हें भारी चीज़ चकनी नहीं कुछ इस तरीके की चीज़ा नहीं करनिया वो जब आप मशीन ही लाते फ्रैक्चर सही हो जाता हम बहर पेशेंट मेरे पे इस टाइम पेशेंट आ इस टाइम बहर बहर पिया वो पेशेंट एक मैं पेशेंट 2.5 महीने हो गए वो 2.5 महीने का इतने पेंड है अपना बला की कहते लोहारा उत्ते जगराऊं तो उन्होंने को 2.5 महीने ट्रीटमेंट कराया वो ठीक नहीं होया वो फिर मेरे को आया परसों नालों काफ़ी फर्क है तो अज फिर आया उन्होंने पूछा बाहर पे मरीज कि फर्क है मैं कहना हूँ नाल ही चलते मेरे नाल आओ मैं वेखना चाहना कि सचमुच के पेशेंट को फर्क पिया भी है कि बस कहने की गल है मेरे नाल पेशेंट पे ने इतने बुजुर्ग पे ने बुजुर्गो सत श्री अकाल ठीक ठाक हो हाँ जी हाँ जी की नाम है जी थोड़ा सतपाल है जी मेरा नाम सतपाल कितनी उम्र होगी बापू जी अपनी मेरी होगी 45-46 साल की उम्र है जी 46 साल की अच्छा थोड़ी प्रॉब्लम की आ गई थी हम तुम मंजे पे हो मैं गिर गया सगा जी ढाई महीने मेरा इलाज कोई फर्क नहीं पैसे कितने ले लिए
पैसे तो घटे लेंदा सी आप तां पर टेंपू दा किराया मारदा जी 500 रुपया। अच्छा ते फिर हुण तुसीं इत्थे किन्नी वार आए हो? हां दूसरी वारी आए जी मैं। ते हुण फर्क किन्ना? फर्क हैगा जी। फर्क हैगा? हां जी हां जी। बोलदा है फर्क? हां जी। अच्छा तुसीं वेखो इत्थे पेशेंट बड़ी दूर दूर तों आए ने, इधरली साइड भी कुछ पेशेंट बैठे ने, आपां किसे नाल गल करदे हां। इधरली साइड भैण बैठी, भैण तुसीं किहड़ी जगह तों आए हो? हां जी। किहड़ी जगह तों आए? दिल्ली तों आए हां। की प्रॉब्लम सी तुहानूं? मैं तां फर्स्ट टाइम ही आई हां। अच्छा पता किवें लग्गिया इहनां दा तुहानूं? नहीं मेरे मम्मा आंदे हुंदे आ। अच्छा मेरे मदर लो। हां जी ठीक है। ਤੁਸੀਂ ਪੈਣੇ ਕਿਹੜੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੋਂ ਆਏ ਹੋ? ਇੰਟਰ ਰੋਡ ਗੈਸਪੁਰਾ। ਅੱਛਾ ਕੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਸੀ ਪੈਣੇ ਆਪਾਂ? ਸਰ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪ੍ਰੋਬਲਮ, ਹਸਬੰਡ ਨੂੰ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈ। ਅੱਛਾ ਪੈਰ 'ਚ ਦਰਦ ਆ, ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਆਏ ਆ। ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਆਏ ਹਾਂ। ਕਿੱਥੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਤੁਹਾਨੂੰ? YouTube 'ਚ ਦੇਖ ਕੇ। ਅੱਛਾ ਨਿਊਜ਼ ਗੂਗਲ 'ਚ। ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ ਹਾਂਜੀ ਉਹ 'ਚ ਦੇਖ ਕੇ। ਅੱਛਾ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਕਰਾਇਆ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਡਾਕਟਰ ਕੋਲ ਗਏ ਸੀ? ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਆ ਰਹੇ। ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਆ ਰਹੇ? ਹਾਂਜੀ। ਸੋ ਦੋਸਤੋ ਇੱਧਰ ਜਿਹੜੀ ਆ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਹੋ ਬੀਬੀ ਜੀ, ਮਤਲਬ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਸੀ ਤੁਹਾਨੂੰ? ਵੱਧ ਪਤਾ ਹੋਊਗਾ ਸ਼ਾਇਦ, ਦੱਸਦੇ ਵੀ ਨਾ ਹੋਣੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਾਫੀ ਹੈ ਜੀ। ਮੈਨੂੰ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ ਸਾਲ ਡੇਢ ਸਾਲ ਤੋਂ ਹੈ। ਸਾਲ ਡੇਢ ਸਾਲ ਹੋ ਗਿਆ? ਹਾਂਜੀ। ਅੱਛਾ ਤੇ ਫਿਰ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿਤੇ ਹੋਰ ਡਾਕਟਰ ਕੋਲ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਕਰਾਇਆ? ਮੈਨੇ 5-6 ਜਗ੍ਹਾ ਮੈਂ ਕਰਾ ਚੁੱਕਾ ਹਾਂ, ਮੈਨੂੰ ਉੱਥੇ ਕੋਈ ਆਰਾਮ ਨਹੀਂ ਆਇਆ। ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਜਬ ਸੇ ਆਉਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਆ ਤਬ ਸੇ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫਰਕ ਹੈ। ਪੂਰਾ ਫਰਕ ਹੈ? ਮਤਲਬ ਪੂਰਾ ਨਹੀਂ, ਮਤਲਬ ਅਭੀ ਤੋਂ ਆਉਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਆ ਹੂੰ ਮੈਂ ਇਨਕੇ ਪਾਸ। ਕਿੰਨੀ ਵਾਰ ਆ ਗਏ ਤੁਸੀਂ? ਮਤਲਬ ਵਾਲੇ 2 ਵਾਰੀ ਆਇਆ ਮੈਂ ਬਸ। ਫਰਕ ਕੀ ਅੱਗੇ ਨਾਲੋਂ? ਹਾਂ ਅੱਗੇ ਨਾਲ ਫਰਕ ਹੈ ਜੀ। ਤੁਸੀਂ ਕਿਹੜੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੋਂ ਆਏ ਭਾਜੀ? ਗੈਸਪੁਰੇ। ਅੱਛਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਸੀ? ਡਿਸਕ। ਡਿਸਕ ਦੀ? ਹਾਂਜੀ ਡਾਕਟਰ ਪੇਸ਼ੇ ਗਿਆ ਸੀ ਚੂੜੇ ਦਾ। ਹੈ ਚੂੜਿਆ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਕਰਨ ਡਾਕਟਰ ਗਿਆ ਸੀ? ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਕਰਨ ਗਏ ਤਾਂ? ਹਾਂਜੀ ਅਪੋਲੋ 'ਚ। ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਡਾਕਟਰ? ਡਿਸਕ ਦਾ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈ, ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਹੀ ਇਸਕਾ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਔਰ ਕੋਈ ਇਸਕਾ ਇਲਾਜ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਕਿੰਨੇ ਪੈਸੇ ਗਏ ਸੀ ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ? ਪੈਸੇ ਤਾਂ ਹਮਨੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀਆ, ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਬੋਲਾ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਹੀ ਇਸਕਾ ਉਪਾਅ ਔਰ ਕੁਛ ਨਹੀਂ। ਐਸੇ ਆਪਕੀ ਉਮਰ ਕੇ ਇਲਾਵਾ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ? ਨਹੀਂ ਆਪਕੀ ਉਮਰ ਅਭੀ ਹੈ ਨਹੀਂ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਕਰਾਨੇ ਕਾ, ਤਾਂ ਆਪ ਐਸੇ ਦਵਾਈ ਮੈਡੀਸਨ ਅਗਰ ਦਰਦ ਹੋਤੀ ਹੈ ਮੈਡੀਸਨ ਖਾਓ, ਨਹੀਂ ਤੋ ਠੀਕ ਰਹੋ ਐਸੇ। ਔਰ ਯਹਾਂ ਕਾ ਆਪਕੋ ਕੈਸੇ ਪਤਾ ਲਗਾ? ਨਹੀਂ ਹਮੇ 50% ਆਰਾਮ ਹੈ ਅਭੀ। कितनी बार आए हो आप यहाँ पे पहले? ऐसे जब बुलाते हैं कभी टाइम लगता आता हूँ, नहीं आ पाता हूँ, इसमें मेरी गलती है। अच्छा पर फर्क है यहाँ पे? फर्क है। क्या बात है। आपा अंदर चल के दोबारा थोड़ा दिखाने, क्योंकि जो ट्रीटमेंट है इतने जिन्हें पेशेंट आए हैं दिन के टाइम आओगे ना, इतने खड़न की जगह भी नहीं होंगी, पर इतने हुण जिवें जिस तरीके दे नाल पेशेंट का ट्रीटमेंट चल रहा है। इधर बापू जी लेटे हुए हैं। बापू जी सत श्री अकाल, की नाम है तुहाडा? सेवक सिंह जी। किहड़ी जगह तो आए तुसीं? ईशर नगर तो। हाँ जी ईशर नगर। तो की प्रॉब्लम सी बापू जी? मेरे गोडे की तकलीफ। की हुंदा है? दर्द होंदा गोडे। दर्द होंदा? अच्छा इस तो पहले बापू जी तुसी किते होर डॉक्टर नूं दिखाया किसे नूं? नहीं जी साढ़े तो यही ने, पहला तो साढ़े सारा परिवार इसे इन्हां तों ही लैने आ दवाई। अच्छा ठीक हो जाने इन्हां कोल? क्या बात है। हाँ जी। अच्छा कदे आए होया भी कोई प्रॉब्लम आ गई होवे ते ठीक ना हुई होवे ना? तो नहीं नहीं कदे नहीं। पक्की गल है? बिल्कुल। इहनां वल ना देख के कहो, मेरे वल देख के कह रहे हो? तुहाडे वल ही झकदा, ओह तां सरदार जी वल तां झकिया ही नहीं। अपने किसे? मेरी ठीक हुई है, नो मेरी ठीक हुई है, लड़का मेरा ठीक होया। अलग ब्लॉक है, जेंट्स वास्ते अलग बनाया हुआ, प्रॉपरली सेपरेशन लगी हुई है। इधरली साइड पर्दा ला के अगे लेडीज वास्ते बनाया हुआ, जेंट्स का अलग है, कोई टोकन कोई इतने नहीं। आइदर कंप्यूटर से तुम देख सकते हो कि लाइव चल रहा हों, बहर पेशेंट किन्ने तरीके से बैठे होंगे ने। जिमें थोड़ा पुराने शॉट्स वैसे चल टीवी स्क्रीन से चल भी रहे होंगे, बहर इन्नी ज़्यादा भीड़ होंगी है कई बार कि पेशेंटा का इतने बैठना भी औखा होया हों, इस हद तक जी है भीड़ हुई होंगी है। बापू जी आए ने इतों, तो लुधियाना हरियाणा जिहड़ा मैं कह सकता भी लोकल बनया पाया, राजस्थान लोकल होया वे, इन्नी इन्नी दूर तो पेशेंट जिहड़े आ के स्पैशल इतने बिना किसी दवाई तो सिर्फ हाथ नाल कुछ जादू ऐसा करते हैं। 25 साल हो गए फौजी साहब नूं कम करदिआं नूं। आ वेखो तुसीं इह पुराणियां टाइम दी जिहड़ियां हुण आ चल रहियां ने, तुसीं वेख सकदे हो किन्नी कु भीड़ हुंदी है सवेर दे टाइम। असीं इस टाइम हुण शाम दे टाइम आए हाँ तां कि थोड़ा एक रश घट मिले, पर आह वेखो लोकां दा इकट्ठ इन्ना ज़्यादा हुंदा इस जगह पर, ते फीस चैक करन दी कोई फीस नहीं ली जाती। जिहड़ी आम तौर पर डॉक्टरां कोले जाओगे तां 1,000, 1,500, 1,500, 1,600 डॉक्टर अपने हैसियत के हिसाब न एक्सपीरियंस के हिसाब न जोड़ा आ डिमांड कर लेंगे ने, तो लोग भी हस के दे देंगे ने। जिते गरे गरे दवाइया खा खा के लोग अक जाते हैं, थक जाते हैं, तो इतने आके यानी कि ईशर नगर के इस समय मैं खड़ा हाँ,
बलविंदर सिंह जी मेरे नाल सीगे जिन्होंने सारी कुछ चीज़ दसी कि कुलदीप माणक का भी जिहड़ा इलाज सीगा इत्थों होया सीगा ट्रीटमेंट इत्थों चलता रहा ते होर भी काफ़ी जिहड़े ने लोग जिहड़े सी इत्थों ठीक हो के गए ने जिवें मैं शुरुआत दे विच कहा पेशेंट आउंदा जरूर स्ट्रैचर ते है पर जांदा आप अपने पैरां ते तुर के है तुसीं वेख सकदे हो। अच्छा भाजी एंड दे विच जांदे जांदे मैं दर्शकां नूं चाहुंदा तुसीं अपना एक नंबर दस दिओ एक अपना एड्रैस जरूर बोल के दस दिओ बेटा अपना जी भाजी तुहाडा की नाम है जी जसप्रीत जसप्रीत। अच्छा भाजी मैनू एंड दे विच जांदे ना एक तां दर्शकां दा एड्रैस दस दो कित्थे रहिंदे आ प्रोपर जे आउणा होवे तां एक वार नंबर जरूर बोल के दस दिओ जी अपना ये बैक साइड जी एन ई कॉलेज ईशा नगर ऑपोजिट गुरद्वारा साहब फौजी हड्डी वाले क्लीनिक मोबाइल नंबर 9814513423 9814513423। अच्छा मैंने एक गल सच सच ही दस्यो तुसीं भी नौजवान हो इत्थे नौजवान भी आंदे होणगे कदे किसी ने सवाल नहीं किया आके मेरे वर्गे ने क्योंकि अजकल नौजवान पढ़िया लिखिया बहुत है जो मैं शुरुआत में भाजी ने गरंटी ली है कि रीढ़ की हड्डी टुटी हो मैं गरंटी लैंना दरवाजे तो अंदर आ गया पेशेंट की गरंटी मेरी है जिंदगी भर की भी इतों तक कि ऐसे पेशेंट भी आए हैं जिन्होंने डॉक्टर ने जवाब देता पर इतों आप तुर के वापस घर गए हैं नौजवान इस चीज़ से बिलीव कर लगता कदम किसी ने आके सवाल तो नहीं किया भी ये चीज़ पॉसीबल किमें है बिना ऑपरेशन तो बिना कोई दवाई तो सिर्फ हाथ ला के ऑपरेशन ठीक करता अजक जो जनरेशन बिलीव कर रही है क्योंकि वो इस टाइम मेडिसन अवॉइड कर रहे हैं उन्होंने पता मेडिसन के ना बॉडी होर प्रॉब्लम्स आनी है इस टाइम उन्होंने पता भी जो अजक जनरेशन उस चीज़ प्रैक्टिकली समझने लग गई है वो पता भी इस चीज़ का फर्क पैंदा। हाँ जी अच्छा किन्ने का अंदाजा होवे भाई साहब ने दसा वैसे बड़े पेशेंट ठीक करते तुसी जादी तुहाडी सूझी संभली है किन्ने के पेशेंट देख ले तुसी भी ठीक हो गए इत्थों आके 13 साल तां ही मैनू हो गए नाल क्या बात है कंटिन्यू किन्ने के पेशेंट हो गए फिर ठीक तुहाडे कोल अनगिनत आई कनाडा अमेरिका ऑल ओवर वर्ल्ड तों आंदे कनाडा अमेरिका तों आंदे हाँ जी क्या बात है बड़ी दूर तों दोस्तों पेशेंट आउंदे ने तुसी बाहर देख सकदे हो कि इस समय मैं फौजी हड्डियां वाले कोले खड़ा ईशर नगर दे विच किसे नूं भी आके तुसी पुछ लोगे ना तां तकरीबन तुहानूं प्रॉपर एड्रैस जिहड़ा समझा देणगे नंबर तुहाडी टीवी स्क्रीन ते फ्लैश करवाता तुसी आउणा होवे पहलां फोन जरूर कर लियो। अच्छा कोई छुट्टी वाला दिन तां नहीं तुहाडा कोई छुट्टी इस शनिवार छुट्टी हड्डी शनिवार छुट्टी है बाकी टाइमिंग की है अपनी बाकी डेली सवेरे तो दे देंदे आ 9 बजे तो लेके 1 बजे तक शाम नूं 4 तों 6 डेली 9 तों 1 4 तों 6 हां ठीक है तो ऐतवार नूं कोई छुट्टी नहीं है नहीं कोई छुट्टी नहीं ऐतवार शनिवार दी छुट्टी है सो उम्मीद करदा वीडियो नूं शेयर करोगे हो सकदा तुहाडा एक शेयर जिहड़ा आ एक ऐसे पेशेंट तक वीडियो पहुँचा दे कि जिसने पता नहीं किन्ने कि ज़्यादा दवाइया खा खा के अपने शरीर नूं गाड़ लिया तो डॉक्टर ने भी जवाब देता हो जिवें बाहर एक पेशेंट नाल मैं मुलाकात कराई सी अपोलो तो डॉक्टर ने यह कहता सीगा कि तेरा ऑपरेशन होना है पर बई अज ठीक है बिल्कुल दो तीन बार ही आया तो इत्थे आके बई नूं फर्क पै गया। उम्मीद करदा वीडियो चंगी लगी होगी वीडियो नूं वध तों वध शेयर कर दो ऐसियां होर वीडियो समय समय सिर थोड़े तक साझी करता रहूँगा तद तक लई मैनूं यानी कि गुरप्रीत सिंह वालों दिओ इजाजत तो वेखदे रहो पंजाब न्यूज़ धन्यवाद।